हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है नर्सिंग वाले। दोस्तों, आज हम बात करेंगे वेंटिलेटर के बारे में। वेंटिलेटर क्या है, कैसे काम करता है, क्या क्या एसेसरी यूज़ होती हैं, कौन कौन से मोड यूज़ होते हैं, किस मोड में क्या फंक्शन है, हम इन सब चीज़ों के बारे में आज बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि वेंटिलेटर क्या है। दोस्तों, वेंटिलेटर एक ऑटोमेटिक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो आर्टिफिशियल ब्रीथिंग प्रोवाइड करती है। अब आर्टिफिशियल ब्रीथिंग क्या होती है? जब भी कोई इंसान किसी भी मेडिकल कंडीशन के कारण, कोई बीमारी होगी, कोई एक्सीडेंट या सर्जरी के कारण नॉर्मल जो अपना रेस्पिरेशन है वो मेंटेन नहीं कर पाता, तो उसको सांस देने के लिए जो हम बाहर से वेंटिलेटर या एम्बू बैग या जिस भी तरीके से हम उसको सांस दिलाते हैं वो होती है आर्टिफिशियल ब्रीथिंग। तो अब बात करते हैं हम कि किन किन पेशेंट्स को जो है वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है। जो मरीज अपना जो नॉर्मल रेस्पिरेशन, जो सांस मेंटेन नहीं कर पाते किसी भी कारण से, उनको सबको वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है। तो वो कौन कौन सी कंडीशन है? सर्जरी के दौरान जो जनरल एनेस्थीसिया दिया जाता है उसके दौरान हमें वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है, क्योंकि जनरल एनेस्थीसिया देने के बाद कोई भी पेशेंट अपने आप से अपना रेस्पिरेशन मेंटेन नहीं कर सकता। दूसरा, जो जैसे कार्डियक और न्यूरो के जो पेशेंट है, क्रेनोटमी किसी की हुई है, तो मेजर जिसकी सर्जरी हुई है, उनको भी वेंटिलेटर सपोर्ट की जरूरत पड़ती है। तीसरा, न्यूरो के जो पेशेंट होते हैं, क्रेनोटमी के बाद लॉन्ग टाइम तक उनको वेंटिलेटर की सपोर्ट की जरूरत पड़ती है, तो उनकी हम ट्रैकेओस्टमी कर देते हैं। तो जो ट्रैकेओस्टमाइज्ड जो पेशेंट है उनको भी वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है। नंबर 4 पे आता है कोई भी डिजीज कंडीशन, जैसे सीओपीडी के जो पेशेंट है, जिनके लंग्स खराब हो रखे हैं, कोई हार्ट फेलियर, रीनल फेलियर, ब्रेन हैमरेज, इनके जो पेशेंट है उनको भी वेंटिलेटर की जरूरत पड़ सकती है। तो अब हम बात करते हैं एसेसरीज की कि वेंटिलेटर के अंदर क्या क्या एसेसरीज जो है यूज होती है। हमारे इलेक्ट्रिक पावर वायर जो यूज होती है वेंटिलेटर को कनेक्ट करने के लिए बिजली से। दूसरी चीज उसमें यूज होती है O2 वायर। वेंटिलेटर की जो पीछे एक व्हाइट कलर की वायर लगी होती है O2 वायर, जिसको हम ऑक्सीजन का जो पोर्ट है उससे कनेक्ट करते हैं ताकि पेशेंट को ऑक्सीजन वेंटी के थ्रू प्रोवाइड करवाई जाए। तीसरा आता है हमारे पास वेंटिलेटर का जो सर्किट है, जो ये आप देख रहे हो इसमें व्हाइट कलर का, इसके दो लिम्ब है। ये दो लिम्ब का सर्किट हमारे पास आता है, सिंगल लिम्ब भी आता है, ड्यूल लिम्ब भी आता है। तो ये पेशेंट को वेंटिलेटर के साथ कनेक्ट करता है, इसको बोलते हैं वेंटिलेटर सर्किट। के बाद आता है हमारे पास पीएमओ लाइन। ये जो आप चित्र देख रहे हो ये है पीएमओ लाइन का। पीएमओ लाइन का क्या काम होता है? ये प्रेशर मॉनिटरिंग लाइन होती है। इसको हम कनेक्ट करते हैं एचएमई फिल्टर के साथ और वेंटिलेटर के साथ। तो ये एयर का जो प्रेशर है उसको मेंटेन करती है, हमें बताती है कितने प्रेशर पे एयर जा रही है वेंटिलेटर। उसके बाद बात करते हैं EtCO2 की। EtCO2 क्या है? ये एक डिवाइस होती है जिससे हमें पता चलता है कि कार्बन डाइऑक्साइड है उसका क्या लेवल चल रहा है। दोस्तों, जब भी पेशेंट कोई वेंटिलेटर पर होता है तो हम उसकी बहुत सारी चीजें, उसकी SpO2, उसकी EtCO2, उसकी हार्ट बीट वेंटिलेटर पे मॉनिटर करते हैं। जो अपने मॉनिटर पे भी हम उन चीजों को देखते हैं, तो उसके लिए ये सारी डिवाइसेस यूज होती हैं। उसके बाद बात आती है कैथ माउंट की। तो कैथ माउंट जो है ये वेंटी सर्किट और ET के बीच में ये जो यूज होता है कनेक्ट करने के लिए, एक तरह कनेक्टर है ये, तो बोलते हैं हम कैथ माउंट। फिर अब बात करते हैं हम HME फिल्टर की। HME फिल्टर दोस्तों, जो भी पेशेंट से जो एयर वेंटिलेटर की तरफ जा रही है या वेंटिलेटर से जो एयर पेशेंट की तरफ आ रही है उसको हीट एंड मॉइस्ट एक्सचेंजर फिल्टर बोलते हैं। ये उसको एक तरह से प्योरीफाई करता है। दोस्तों, अगर मैं सारी एसेसरीज के बारे में आपको बताने लग जाऊं डिटेल में तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं जल्दी जल्दी से सिर्फ आपको इनका ओवरव्यू दे रहा हूँ। अगर आप इनके बारे में डिटेल से जानना चाहते थे तो कमेंट डाल देना, मैं इसके लिए एसेसरी के ऊपर अलग से वीडियो बना दूंगा। तो अब बात करते हैं टाइप ऑफ वेंटिलेशन। हमारे पास दो तरह का वेंटिलेशन हम प्रोवाइड करते हैं, एक तो इन्वेजिव और दूसरा नॉन इन्वेजिव। इन्वेजिव वो चीज होती है जो बॉडी के अंदर यूज होती है और नॉन इन्वेजिव जो बॉडी से बाहर यूज होती है। जैसे बॉडी के अंदर अगर वेंटिलेट करना है पेशेंट को, उसको माउथ से हम एंडोट्रेकियल ट्यूब उसकी ट्रैकिया के अंदर हमने डाल रखी है, तो वो है इन्वेजिव। ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब अगर किसी पेशेंट को डली हुई है तो वो है इन्वेजिव। उसके थ्रू अगर हम किसी को वेंटिलेट कर रहे हैं तो वो हो गया इन्वेजिव वेंटिलेटर। और जो बॉडी से बाहर है जैसे CPAP मास्क, BiPAP मास्क, O2 मास्क, इनके थ्रू अगर हम किसी को वेंटिलेट कर रहे हैं तो वो आता है हमारा नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर में। अब हम बात करते हैं वेंटिलेटर के मोड्स के बारे में, कौन कौन से मोड हैं और किस मोड का क्या पर्पज है। तो सबसे पहले बात करते हैं असिस्ट कंट्रोल के बारे में। इसका मतलब है कि फुल एफर्ट जो पेशेंट को देगा वो वेंटिलेटर के एफर्ट होंगे। जैसे वेंटिलेटर की स्क्रीन पे जो ऊपर वाली आप विंडो देख रहे हो ये होती है जो पेशेंट की साइड से रिस्पॉन्स आ रहा है, और जो नीचे वाली विंडो आप देख रहे हो ये होती है जो हमने सेटिंग की हुई है वेंटिलेटर की। तो ये जब जैसे हमने 14 रेस्पिरेशन नीचे सेट किया हुआ है तो ऊपर भी 14 ही आना चाहिए अगर असिस्ट कंट्रोल मोड पे पेशेंट है। लेकिन ये जो फोटो है ये डिसकनेक्टेड पेशेंट की है, इसलिए यहाँ पे ऊपर और नीचे डिफरेंस आ रहा है। असिस्ट कराएगा वेंटी पेशेंट को। असिस्ट कराने का मतलब है जैसे किसी पेशेंट की मानो हाल ही में सर्जरी हुई है, न्यूरो का हम मान के चल देते हैं, किसी की ब्रेन के भी सर्जरी होकर पेशेंट ICU या OT से बाहर आया है, तो उस टाइम पे पेशेंट को दो तरह के इंजेक्शन चलते हैं, एक तो मसल रिलैक्स के लिए और एक होता है सेडेशन के लिए। सेडेशन वाला जो इंजेक्शन होता है वो पेशेंट को सुला के रखता है, उसके ब्रेन का ताकि ICP ना बढ़े, पेशेंट आराम से सोता रहता है। और जो मसल रिलैक्स वाला इंजेक्शन होता है वो पेशेंट की सारी मसल्स को रिलैक्स कर देता है बॉडीज की, जैसे जो हमारी वोकल कॉर्ड की मसल हो गई, जो हमारी डायफ्राम की मसल हो गई, जो हमें सांस लेने के लिए हेल्प करती है, जो ये मसल होगी, ये इनको जो मसल रिलैक्सेंट इंजेक्शन है वो इनको भी बिल्कुल ही रिलैक्स कर देता है। तो जब असिस्ट कंट्रोल मोड पे पेशेंट होता है तो पेशेंट अपना कोई भी एफर्ट नहीं लगाता, वो टोटल सपोर्ट वेंटिलेटर से ही लेता है।
मतलब जैसे हमने वेंटिलेटर के ऊपर अगर मानो रेस्पिरेशन 14 सेट कर दी तो पेशेंट 14 ही ब्रीथ लेगा। जितना हम वेंटिलेटर पे सेट कर देंगे फुल एफर्ट वेंटी देगा। इसको बोलते हैं असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन। तो अब असिस्ट कंट्रोल के अंदर दो मोड हैं दोस्तों, एक तो है एसी वीसीवी असिस्ट कंट्रोल वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन, और दूसरा है एसी पीसीवी असिस्ट कंट्रोल प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन। अब असिस्ट कंट्रोल का मैंने आपको मतलब बता दिया, अब मैं आपको मतलब बताता हूँ पीसीवी और वीसीवी के बीच का क्या डिफरेंस। जो एसी वीसीवी मोड है असिस्ट कंट्रोल वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन, इसके अंदर दोस्तों क्या है, हम पेशेंट का वॉल्यूम सेट करेंगे। जैसे टाइडल वॉल्यूम होता है ना नॉर्मली, जिसको लोग 500 बोलते हैं नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम, लेकिन 500 नहीं होता, नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम होता है 7 to 8 ml पर केजी। तो जब हम किसी पेशेंट का टाइडल वॉल्यूम वेंटिलेटर में उसके लंग्स के अकॉर्डिंग उसके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग सेट कर देते हैं, जैसे हमने किसी का 450 सेट कर दिया, तो वो 450 ही वेंटिलेटर उसको जो है टाइडल वॉल्यूम डिलीवर कराएगा। जो रेट हमने सेट कर दिया, मानो 14 रेट रेस्पिरेटरी रेट जो 14 सेट कर दिया, तो वो 14 ही रेस्पिरेशन पेशेंट को प्रोवाइड करवाएगा। तो ये होता है असिस्ट कंट्रोल वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन। दूसरा आता है एसी पीसीवी, इसमें होता है प्रेशर कंट्रोल। उसमें वॉल्यूम कंट्रोल था, उसमें हम वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते थे अपनी मर्जी से, हम जितना चाहें उतना पेशेंट को जो है वॉल्यूम टाइडल वॉल्यूम डिलीवर करवा सकते थे वेंटिलेटर से। लेकिन जो प्रेशर कंट्रोल है, इसके अंदर क्या डिफरेंस है दोस्तों, इसमें हम प्रेशर सेट करते हैं कि हम इतने प्रेशर से पेशेंट को एयर देना चाहते हैं। जो वॉल्यूम है वो वेंटिलेटर खुद असेस करेगा पेशेंट की लंग की कंडीशन देख के। हम सेट कर देंगे, जैसे 20 के प्रेशर पे हम मानो एयर देना चाहते हैं तो हम 20 सेट कर देंगे वहां पे, और रेस्पिरेशन जो हम 14 15 16 12 जो भी हम चाहते हैं वो हम कर देंगे। उसके बाद जो है प्रेशर हमारी मर्जी 20 के प्रेशर से डिलीवर करेगा एयर, लेकिन जो वॉल्यूम है वो पेशेंट की लंग की कंडीशन के अकॉर्डिंग या वेंटिलेटर अपने अकॉर्डिंग जो है वॉल्यूम सेट करेगा। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट मोड के बारे में, जो है SIMV। SIMV का मतलब दोस्तों क्या है, सिंक्रोनाइज इंटरमीडिएट मैंडेटरी वेंटिलेशन। सिंक्रोनाइज का मतलब क्या होता है, इसके अंदर जो वेंटिलेटर है वो भी एफर्ट देगा और जो पेशेंट है उसके भी एफर्ट होंगे। पहले हम पेशेंट को डालते हैं असिस्ट कंट्रोल मोड पे, उसके बाद हम देखते हैं कि पेशेंट की कंडीशन इंप्रूव हो रही है, पेशेंट अपने आप रेस्पिरेशन लेने लायक हो गया है, तो उसकी कंडीशन इंप्रूव हो गई, तो हम क्या करते हैं, उसका जो मसल रिलैक्स वाला इंजेक्शन होता है उसको बंद कर देते हैं, बस पेशेंट को सेडेशन पे रखते हैं, सुला के रखते हैं, ताकि हम पेशेंट के एफर्ट चेक कर सकें कि पेशेंट अपने एफर्ट कितने ले रहा है। हम धीरे धीरे करके पेशेंट को वेंटिलेटर से हटाएंगे, क्योंकि पेशेंट नहीं तो अगर लॉन्ग टाइम तक पेशेंट वेंटिलेटर पे रह जाएगा तो वो हैबिचुअल हो जाते हैं उसके लंग। तो हमें पेशेंट को सारी उम्र के लिए तो वेंटिलेटर पे नहीं रखना है, तो हम धीरे धीरे करके वेंटिलेटर को वीन ऑफ करते हैं, हटाने की कोशिश करते हैं। तो हम असिस्ट कंट्रोल से सिंक्रोनाइज वाले मोड पे डालते हैं। इसमें क्या होता है, जैसे हमने रेस्पिरेशन सेट कर दिया 14 मानो, तो जो 14 सांस है उसमें से अगर पेशेंट अपने आप से 3 4 5 या 6 सांस ले रहा है, तो बाकी के जो बचे उसके 8 7 सांस जो बचते हैं, रेस्पिरेशन जो उसकी बचती है, वो उसको वेंटिलेटर प्रोवाइड करवाएगा। वेंटिलेटर का मकसद है कि वो उसको 14 रेस्पिरेशन प्रोवाइड करवाए, जिसमें से अगर पेशेंट मानो खुद से 4 या 5 ले रहा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं ले रहा तो वो 14 के 14 वेंटिलेटर प्रोवाइड करवाएगा। लेकिन अगर वो कुछ सांस खुद से ले रहा है तो बाकी के जो सांस हैं, बाकी के जो रेस्पिरेशन है, वो सिंक्रोनाइज होकर वेंटिलेटर उसको प्रोवाइड करवाएगा और उसकी जो रेस्पिरेशन है वो पूरी करेगा। तो ये मोड होता है सिंक्रोनाइज मोड, उसका जो SIMV मोड है। बाकी जो AC और PCV और VCV है, उसके बारे में मैंने आपको ऊपर बता दिया, दोनों में क्या डिफरेंस है, एक में वॉल्यूम है, एक में प्रेशर है, ये बिल्कुल सेम रहेगा। असिस्ट कंट्रोल का आपको पता चल गया, SIMV का पता चल गया आपको। अब हम बात करते हैं PRVC मोड के बारे में। दोस्तों जो PRVC मोड है उसको बोलते हैं हम आजकल लेटेस्ट मोड। इसके अंदर होता है प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल। इसमें सिर्फ इतना सा डिफरेंस है, इसमें हम प्रेशर को भी कंट्रोल कर सकते हैं और वॉल्यूम को भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसको बोलते हैं PRVC मोड। उसके बाद होता है नंबर 4 पे PSV मोड, इसको बोलते हैं प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। इस मोड के अंदर क्या डिफरेंस है दोस्तों, इसमें ये मोड यूज किया जाता है वीन ऑफ करने के लिए वेंटिलेटर को। जब लास्ट में पेशेंट बिल्कुल से ठीक हो जाता है, वो मानो खुद से 10-12 रेस्पिरेशन लेना शुरू कर देता है, तो पेशेंट कई बारी क्या होता है कि बहुत लॉन्ग टाइम तक वेंटिलेटर पर रहने के बाद, जैसे किसी पेशेंट की ट्रैकोस्टमी हमने कर दी है और वो मानो पिछले 10 या 12 दिन से वेंटिलेटर पर ही था, आज हमने उसका वेंटिलेटर हटा दिया है, लेकिन आज हटाने के बाद वो पूरा का पूरा जो रेस्पिरेशन है पेशेंट खुद से कई बारी नहीं ले पाता। उसको बीच बीच में, जैसे अब सुबह 1 घंटे के लिए वेंटिलेटर हमने उसको लगाया, उसके बाद उसने हटा दिया हमने वेंटिलेटर उसका, उसके बाद उसने 1 या 2 घंटा अच्छे से रेस्पिरेशन मेंटेन की, उसके बाद फिर वो टैकीकार्डिया, उसको टैकीपीनिया होने लग गया, तो हम फिर से उसको आधा घंटा 1 घंटा के लिए वेंटिलेटर लगा देते हैं। इसको बोलते हैं प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। क्या हम उसको सिर्फ सपोर्ट के लिए वेंटिलेटर दे रहे हैं ताकि पेशेंट के जो लंग्स हैं वो थके ना, और हटा इसलिए रहे हैं कि वो हैबिचुअल ना हो ना। हमने पेशेंट की खुद से जो उसकी मसल है, रेस्पिरेशन की जो मसल है और जो उसके लंग्स है वो अच्छे से काम करने लग जाए, तो इसलिए सिर्फ उसको सपोर्ट दे रहे हैं, तो बोलते हैं प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। इसमें सिर्फ सपोर्ट जाएगी पेशेंट को। ये सारे मोड थे इन्वेजिव वेंटिलेटर। नॉन इन्वेजिव में भी PSV मोड यूज कर सकते हैं पेशेंट को मास्क लगा के भी हम। अब हम बात करते हैं नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर के बारे में। जो नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर है उसमें 2 मोड आते हैं आपके, CPAP और BiPAP, और तीसरा आ गया ये PSV मैंने आपको बता दिया है। जो CPAP है उसका मतलब होता है कंटिन्यू पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। इसमें जो है वेंटिलेटर सिंगल लिम्ब सर्किट
यूज होता है। और जो वेंटिलेटर से हम एयर प्रोवाइड करते हैं वो कंटिन्यू एक प्रेशर से ही पेशेंट को एयर जाएगी। इसका जो प्रेशर है 4 to 20 सेंटीमीटर H2O तक जाता है CPAP का प्रेशर। जैसे कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको स्लीप एपनी की प्रॉब्लम होती है, सोते सोते हो ना वो सांस लेना भूल जाते हैं, तो उन पेशेंट्स में CPAP मोड का यूज किया जाता है ज्यादातर। बाकी अपना कार्डियक के पेशेंट है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के पेशेंट है, उन लोगों में भी CPAP का यूज कर लिया जाता है। अब बात करते हैं बाईपैप की। बाईपैप में क्या है, बाई लेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। इसमें जो है उसमें सिंगल साइड से हम प्रेशर सेट कर सकते थे, इसमें हम इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन दोनों का प्रेशर सेट कर सकते हैं। और इसमें बाईपैप एयर का जो प्रेशर है वो भी हम 4 to 30 सेंटीमीटर H2O तक सेट कर सकते हैं मैक्स। तो ये किन पेशेंट में यूज होगा, जैसे जो COPD के पेशेंट है, लंग एम्पाइसमा है, लंग कोलैप्स हो रखे हैं, उनको खोलने के लिए, कार्डियक के पेशेंट के लिए, इनमें हम जो है बाईपैप मोड का यूज करते हैं। दोस्तों वैसे तो मैंने वेंटिलेटर के बारे में आपको लगभग सब कुछ बता दिया है, लेकिन इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।